जैसे पहले के हम लोग कस्टमर ले गए थे, वो पानी में कूदते थे डॉल्फिन के सामने। अभी तो वो नहीं है। उनका भी जो सिस्टम है वो हम लोग उनको बोल के अभी ये किया है। तो जाते थे ऐसे, तो डॉल्फिन ऐसे दिखाते, कुछ बोलते नहीं थे पहले हम लोग। हाँ, ये डॉल्फिन है, कैसा उनका बिहेवियर क्या करने का, वो तो पहले हम लोग को मालूम नहीं था। जब अभी पूजा मैडम ने आके जो रूल फॉलो करने को बोला, वो अभी कर रहे, उसमें हम लोग को बहुत फ़ायदा है। जैसे कस्टमर भी बढ़ गए हैं और थोड़ा डॉल्फिन को भी तो हमसे हेल्प हो रहा है। जो हम लोग कभी कोई कस्टमर आए तो उन लोग को बोलते हैं हम लोग, प्लास्टिक नहीं उड़ाने का पानी में, ज़्यादा साउंड नहीं करने का, ऐसा ये सब कुछ हम लोग बोलते हैं। और जो डॉल्फिन पहले हम लोग दिखाते तभी उसके नज़दीक जाते थे हम लोग, अभी नज़दीक नहीं, उनका 40 यार्ड का है, उसके दूर रह के हम लोग दिखाते हैं, तो अच्छा तरफ से दिखाने को मिलता है। अभी के ट्रिप में हम लोग पूजा मैडम ने जो सिखाया और दिखाया हम लोग, तो अभी हम सैंड बार के ऊपर जाते हैं, वहाँ से सब कस्टमर को बस हमारा सीगल्स बर्ड्स है वो दिखाते हैं, काइड ईगल दिखाते हैं, बाद में पूरा गार्बेज क्या है, प्लास्टिक, वो सब निकालते। ये अभी के ट्रिप में, पहले के ट्रिप में हम लोग कुछ नहीं करते।